हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आप सभी का एग्ज़ाम मास्टर चैनल में। और मैं सौरभ पांडे एग्ज़ाम मास्टर चैनल पर आपको ये अपडेट देना चाहूँगा। ठीक 2 बजे की अपडेट है कि भाई चंडीगढ़ में 31 मार्च तक जनता कर्फ्यू लगा दिया गया है। और वहीं पर जो दूसरी खबर है 1:36 की, वो ये है कि 31 मार्च तक सभी ट्रेनें कैंसिल हो गई हैं। अब आपको दिल्ली में, महाराष्ट्र में, लखनऊ में कहीं भी मेट्रो ट्रेनें 31 तारीख तक रोक दी गई हैं। रेलवे ने ये बहुत बड़ा फैसला लिया है और सभी ट्रेनों को रेलवे की तरफ से 31 मार्च तक के लिए बंद कर दिया गया है। इसके अलावा कोलकाता मेट्रो, मुंबई लोकल ट्रेन को भी 31 मार्च तक के लिए बंद कर दिया गया है। सरकार ने सामुदायिक प्रसार को रोकने के लिए ये बहुत बड़ा फैसला लिया है, जिससे आप सब देख सकते हैं कि इसका एक बहुत बड़ा असर निकल के आएगा कोरोना वायरस की अपडेट में। मैं आपको बता दूं कि ट्रेन से जनसंपर्क बढ़ता है और ट्रेन के माध्यम से जो आप पब्लिक ट्रांसपोर्ट का इस्तेमाल करते हैं यात्रा करने के लिए, इससे वायरस के संक्रमण के फैलने की जो चांसेस होते हैं वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो ये लॉकडाउन अभी ट्रेन के मामले में हुआ है। इसके बाद ज़रूरी बस सर्विसेज भी क्लोज़ की जाएंगी। और इसके बाद मैं आपको बता दूं कि जो प्राइवेट ऑफिस हैं, शॉपिंग मॉल्स हैं, इन सारी भीड़ भाड़ वाली जगहों को लॉकडाउन किया जाएगा, जिससे ज़्यादा पीपल गैदरिंग ना हो, ज़्यादा मात्रा में भीड़ इकट्ठा ना हो और ये वायरस के प्रचार प्रसार को रोका जाए। कोरोना से अब तक भारत में 6 मौतें हो चुकी हैं, जिसकी वजह से अब यहाँ पर देखा जाए तो बहुत ज़्यादा जागरूकता आपको देखने को मिल जाएगी। और बनारस में पहला मामला सामने आया है कोरोना वायरस से पीड़ित। अभी तक प्रयागराज में कोई भी मामला सामने नहीं आया है कोरोना से संबंधित, लेकिन सबसे ज़्यादा इफ़ेक्टेड है लखनऊ। अगर आप लखनऊ के हैं तो थोड़ा सा संभल जाइए लोगों से मिलने में, वस्तुओं को इस्तेमाल करने में, कोई भी बाहर की वस्तु अपने घर लाने में इन चीज़ों से बचिए। और ये जो ट्रेन वाली बात है, किसी को भाई अपने घर पहुंचना है तो ये न्यूज़ अपडेट उन सभी के लिए है कि भाई ट्रेनें कैंसिल कर दी गई हैं 31 मार्च तक। और अगर इन स्थितियों पर काबू नहीं पाया गया तो आगे आपको और बड़ी अपडेट्स देखने को मिल सकती हैं। तो लगातार जुड़े रहें एग्ज़ाम मास्टर चैनल पर, जिसमें आपको हम अच्छी अच्छी खबरों से अपडेट करते रहेंगे। स्टे हेल्दी, स्टे होम एंड बी पॉजिटिव। थैंक यू सो मच।